एक बहुत कॉमन प्रॉब्लम है स्टूडेंट फेसेस व्हेन दे स्टार्ट सॉल्विंग द मॉक्स। क्या होता है, दो ऑप्शन तो आराम से एलिमिनेट हो गए, देन यू आर लेफ्ट विद टू ऑप्शंस एंड टू क्लोज ऑप्शंस। गाइस, इसका एक बहुत अच्छा स्ट्रैटेजी मैं बताने वाला हूं, ध्यान से सुनिएगा। नॉर्मली स्टूडेंट्स क्या करते हैं, दे स्किप दैट क्वेश्चंस, बट आई एम नॉट आस्किंग टू स्किप दैट क्वेश्चन। लेट अस अंडरस्टैंड व्हाई। आप प्रोबेबिलिटी लीजिए, अगर आपके पास 10 क्वेश्चंस है एंड यू आर हैविंग टू क्लोज ऑप्शंस, क्या मतलब हुआ, इन द टर्म्स ऑफ प्रोबेबिलिटी यू विल गेट 5 राइट एंड 5 रॉन्ग। अगर आपको 5 राइट मिलता है देन यू गेट अ +15 एंड 5 रॉन्ग मिलता है यू गेट a -5, स्टिल यू एंड अप विद a +10। नाउ लेट्स सी, लक खराब है, 6 रॉन्ग 4 राइट। 4 राइट का क्या मतलब है, +12 और 6 रॉन्ग का -6, so you end up with a positive +6। लक अभी ऑलरेडी खराब हो गया, 7 रॉन्ग और 3 राइट। 3 राइट का क्या मतलब हुआ, you get a +9 and a -7, still you end with a positive of 2। अगर आपका लक बहुत ही ज्यादा खराब है, that is 8 wrong and 2 right, then only you end up with a negative, but then you are not having two close options there. For more insights into the CAT exam, please follow our Instagram channel. Thank you.